Hello friends, my name is Abhishek Kumar Singh. I am here to discuss some specs about SSB. I myself got recommended from 14 SSB Allahabad. And here, as you know, I have already uploaded one video quite 3 months back. So now I will be continuing the series. And today I am going to talk about screening process, because this is a process where almost 80% of the candidate reporting on the first day gets eliminated. So what I'm going to do is I will share my experience of getting some tips and suggestion to get screen in on first day. So basically those who have already appeared for SSB might be knowing that there are two tests conducted on first day. That is your written test, that is OIR, and your PPDT. So I will tell you what are the questions that are asked in OIR. See, all centers have different test booklets, and these booklets are highly confidential, and these are prepared by your DIPR, Defense Psychological Research Institute. So the question which are quite common are like questions on cube, question on dice, and your question on number series, question on alphabets, like which word comes first in the dictionary. For example, words like they will give you like apple, boy, cat. So you might be knowing how to arrange this in dictionary. Apple means A and cat C and boy B. So you must be knowing that A will come first in the dictionary. So this kind of question they will be asking. The question on dice and cube are very important, because they are, means that will be asked almost like 10 to 15 question will be asked from cube and dice. Like the question which are asked in cube and dice is like they will give some set of dice in group A and some set of dice in group B. They will give four options and ask which of these will belong to group A. So you have to see the logic. What is the logic behind arranging? Second question they will ask on your cube and dice is that if one number is on the top, then what will be the at the bottom face? So there is also a trick, you can Google it. And these are the question in non-verbal and verbal. As I told you, that number series is there, fear analogy is there. Then addition number is there, like they will give you like 9467 added to 8964. Then you know after adding you will get some number, and they will eliminate the third or fourth digit, and they will ask which digit is that. This is quite easy, but the problem is that there is time constraint. Like you will be getting 17 minutes for 40 question in verbal test, and in non-verbal test like 25 to 27 minutes for 50 question. So you can see that for almost one question you are getting 30 seconds. So you have to be quite fast, and there is no negative marking. And this test is very important, because I myself has experienced this. And after this test, take this test seriously, and after this test there will be PPDT round. First they will show you the picture for 30 seconds, and the picture will disappear. Then there are 5 minutes divided into two categories. 1 minute is for marking the characters and writing the what action you are saying, and second is your for writing the story, you will get 4 minutes. So write the story, and after the story there will be a narration and GD round. So these all things everybody know. My main focus is to give you some tips and suggestion how to excel in these all tests. In PPDT I will give you only two suggestion. First, ghar se jo bana ke ja rahe ho story usko nahi bolna hai. Most ye मतलब दिस इज़ अ वेरी इम्पॉर्टेंट थिंग टू बी टोल्ड टू ऑल द कैंडिडेट्स.
जो वहां पे आप लोग देखते हो पिक्चर को, उसको घर वाले स्टोरी से आप लोग क्या करते हो, रिलेट कर देते हो, और उसके चक्कर में क्या हो जाता है, स्टोरी आपका वही घर वाला ही बन जाता है. एंड सेकेंड थिंग इज यूज योर 1 मिनट जुडिशियली. दैट मीन्स आपको जो 1 मिनट का टाइम दिया जाएगा उसमें बोल दो पूरा स्टोरी, रुकना नहीं है. जो आ रहा है उसको क्लियरली विथ कॉन्फिडेंट लाउड क्लियर फोकस होके आप स्टोरी उसको बोलो. अगर बीच में आप स्टोरी छोड़ दोगे तो 100% वो तो आप आउट होने ही वाले हो. सो माई सजेशन इज टू कम्प्लीट द स्टोरी. उसके बाद क्या होता है, जीडी होता है. जीडी में मैक्सिमम टाइम आपको मतलब फिश मार्केट हो जाएगा, तो जो ऑफिसर्स बैठे रहेंगे दे विल डिवाइड द ग्रुप इनटू टू पार्ट्स. जनरली यही देखा जाता है. मैं जहाँ पे गया था मेरे में भी यही हुआ था. तो जब वो होगा ना तो उसका फायदा उठाने का कोशिश करो, बिकॉज वहाँ पे ग्रुप जैसे कि 15-20 का होगा, देन 10 या 8 का आप लोग बच जाओगे. देन उसमें क्या होता है, उसमें भी फिश मार्केट बन ही जाता है, बट स्टिल यू गेट अ क्वाइट सफिशियंट टाइम टू पुट फॉरवर्ड योर पॉइंट्स. वहाँ पे क्या है, 2 पॉइंट अच्छे से बोलो, आपने क्या देखा, आपको क्या लगता है. अगर किसी का स्टोरी अच्छा लगा तो ऑब्वियसली उनको तो प्रेज करना ही है, क्योंकि वहां से आपको एक आइडिया भी मिल रहा है. किसी का स्टोरी प्रेज करना कोई गलत बात नहीं है, अगर अच्छी है तो जरूर प्रेज कीजिए, उससे आइडिया है. और उसमें कुछ अगर आपको लग रहा है कि कुछ ऐड करना चाहिए तो जरूर ऐड कीजिए, ठीक है. उसके बाद अगर आपने 2-3 बार बोला है, देन दैट इज मोर देन सफिशियंट. आपने अगर OIR अच्छे से दिया है, पूरा 1 मिनट अच्छे से नरेशन कंप्लीट किया है, जीडी में पार्ट लिया है, देन 100% आप स्क्रीनिंग हो रहे हो. ये है यूनिवर्सल ट्रूथ. इसके अलावा कोई और टिप्स नहीं है. बोलना तो पड़ेगा, नहीं बोलोगे तो ऐसा है कि ना बोलोगे तो ऐसे ही आप आउट होने वाले हो, वो तो 100% है, ठीक है. तो वही चीज़ है कि 1 मिनट का यूज़ कीजिए, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आप OIR टेस्ट को अच्छे से दीजिए. प्रॉब्लम ऑन क्यूब डाइस, SSB भोपाल में गया था, वहाँ पे एक प्रॉब्लम ऑन क्यूब एंड डाइस था, वहाँ पे मैं स्क्रीन आउट हो गया था. इसलिए स्क्रीन आउट हुआ था क्योंकि वहाँ पे मैंने टेस्ट जो थे ना OIR टेस्ट, वहाँ पे क्यूब एंड डाइस के कोई क्वेश्चन आए थे. मैं नेवी बोर्ड में गया था, 33 SSB, तो वहाँ पे क्यूब एंड डाइस के क्वेश्चंस मतलब 15-20 क्वेश्चन थे, तो मुझे एक क्वेश्चन भी नहीं आ रहा था. देन मैंने गेस वर्क किया, और तुम्हें पता है गेस वर्क काम नहीं आता. इफ यू आर सो लकी देन ही करेक्ट होगा, अदरवाइज नहीं होता. तो मुझे वहाँ पे ही लग गया कि नहीं हो पाएगा, क्योंकि OIR टेस्ट इम्पॉर्टेंट है. मैंने पर्सनली रियलाइज़ किया, इलाहाबाद में मैंने सारे चीज़ सही किए थे, OIR टेस्ट को अच्छे से किया था, एंड PPDT नरेशन में भी अच्छे से दिया था, इसीलिए मैं वहाँ पे रिकमेंड हुआ, ठीक है. एंड नेक्स्ट वीडियो से मैं शेयर करूँगा अबाउट ऑल द प्रोसेस. एक एक वीडियो में डालूँगा कि TAT में कैसे वर्ड फॉर्मेशन होता है, नेगेटिव वर्ड को कैसे हैंडल करना है, साइकोलॉजिकल टेस्ट में आपको कैसे रिस्पॉन्स देना है. साइकोलॉजिकल टेस्ट ऐसा होता है कि 60 में 60 करने से आप रिकमेंड हो जाओगे, ऐसा कोई बात है नहीं. मैंने खुद 43 किया था, और मेरे दोस्त मैक्सिमम जो रिकमेंड होते रहे हैं, और मुझे जहाँ तक मैं बात करता हूँ तो आता ही रहता है फीडबैक, 35-40 वाले ही ज़्यादातर रिकमेंड हैं. देखो बात ये भी है कि वहाँ पे मैटर नहीं करता कि आप कितने दे रहे हो, कितने लिख रहे हो, मैटर ये करता है कि आपने अगर 40 लिखा है तो 40 में क्या उस जो साइकोलॉजी जो ऑफिसर्स हैं, जो सर हैं, वो मतलब 40 पढ़ के समझ जाएंगे कि तुम क्या सोचते हो. बोलना, करना और सोचना, ये 3 चीज़ तुम्हारा वहाँ पे मैच हो रहा है कि नहीं. इफ़ दे आर मैचिंग दैट मीन्स आपका साइकोलॉजी सही है, यू आर फिट टू बी एन ऑफिसर. सो वो मैं बताऊँगा एक एक करके, एक एक पार्ट को एक एक वीडियो में बताऊँगा. आज का फोकस था मेरा स्क्रीनिंग पे. सो आपको अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ आप SSB एस्पिरेंट्स के साथ शेयर कीजिए. एंड आपको कोई भी अगर डाउट है, देन प्लीज़ सेंड मी अ मेल ऑन s2jacademy@gmail.com. मैंने वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिख दे रहा हूँ. ओके, बाय. जय हिंद.